हेलो गाइस, आप देख रहे हैं टेक्निकल सर्विस। आप इस वीडियो में सीखेंगे इलिका का चिमनी है। तो कस्टमर का कंप्लेन है कि इसमें बहुत ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा है, नॉइज़ आ रहा है और बहुत ज़्यादा ये चिमनी हिल रहा है। तो ये हम लोग स्टार्ट करके चेक कर रहे हैं। तो चेक करने से पहले जो कोई चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन टिपिए। तो देखिए ये पूरा हिल रहा है और वाइब्रेट कर रहा है, बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा है। आप वीडियो में सुन सकते हैं आवाज़ को। तो ये कस्टमर बोले ये नॉइज़ प्रॉब्लम भी सॉल्व करना है और सर्विस भी करना है चिमनी को। तो चिमनी सर्विस का वीडियो अपलोड कर चुके हैं। जो कोई वीडियो नहीं देखे तो ऊपर लिंक दे दिए आई बटन में, तो जाके वीडियो आप देख सकते हैं। तो ये मशीन को ऑफ़ कर दी और मशीन को ऑफ़ करने के बाद ये मशीन का फ़िल्टर जो है उसको निकाल रहे हैं। लेफ़्ट साइड घुमाएंगे तो ये फ़िल्टर निकल जाएगा। तो देखिए ये कितना गंदा है, पूरा पूरा हाउसिंग पूरा एकदम गंदा है। तो इसको सर्विस करना बहुत ज़रूरी है। तो इसको हम लोग निकाल दिए। निकालने के बाद ये डक को खोल रहे, तो ये डक को भी खोल दिए। अब इसको ब्लोअर को घुमा के देख रहे हैं। तो देखिए ये ब्लोअर डैमेज घूम रहा है, इसलिए ये वाइब्रेट कर रहा था। और ये वायरिंग खोल दी है। वायरिंग खोलने से पहले आप लोग फ़ोटो खींच लिए ताकि बाद में वायरिंग करने में दिक्कत ना हो। तो ये हाउसिंग का जो स्क्रू है, ये पूरा स्क्रू को खोलना है। 8 स्क्रू है, तो 8 स्क्रू को खोलेंगे। तो ये 8 स्क्रू खुल गया। पीछे 2 स्क्रू है, दोनों स्क्रू को भी खोलेंगे। फिर ये जो सपोर्ट है, इसका जो सपोर्ट है ये खुल जाएगा। फिर हाउसिंग नीचे गिर जाएगा, तो आसानी होगा ये हाउसिंग निकालने में। तो ये स्क्रू खोल दिए हम लोग। तो ये स्क्रू खोल दिए है। अब ये हाउसिंग को निकालेंगे। तो ये देखिए ये सपोर्ट ये पूरा खुल गया है। अब हाउसिंग को खींचेंगे। तो ये चिमनी को नीचे रख देंगे, लेटा देंगे। लेटाने के बाद फिर ये पीछे से हाउसिंग को जाके पकड़ के खींचेंगे तो ये आराम से निकल जाएगा हाउसिंग। तो ये देखिए ये पकड़ के खींच दिए तो ये बाहर आराम से ये निकल गया है हाउसिंग। अब निकलने के बाद ये हाउसिंग का जो ऊपर में जो कवर है उसमें 3 स्क्रू लगा हुआ है। 1 2 3, तीनों स्क्रू को खोलेंगे और ये फिर कैप को निकालेंगे बाहर। तो ये एक स्क्रू खुल गया। तो ये दोनों सब स्क्रू को खोल के फिर ये कैप को हटा दिए। हटाने के बाद ये फिर ब्लोअर को घुमा के देख रहे। तो ये देखिए ये टाल चल रहा था, इसलिए पूरा वाइब्रेट कर रहा था चिमनी को। तो इसको ब्लोअर को राइट साइड घुमाएंगे तो ये खुल जाएगा नट। तो नट खुलने के बाद फिर ये ब्लोअर को खींचेंगे तो ये ब्लोअर इजी निकल जाएगा। तो ये देखिए ये ब्लोअर को अब चेंज करेंगे। ये पुराना वाला ब्लोअर है और ये नया वाला ब्लोअर है। तो इसको हम लोग फिट करेंगे अच्छा से। तो इसको अब लगाते हैं। तो देखिए ये नीचे साइड घाट में रहता है, तो ये घाट में बैठा के फिर ये नट को टाइट करेंगे। और ये नट ढीला रहेगा तब भी ये वाइब्रेट करेगा, नॉइज़ आवाज़ आएगा। तो इसको अच्छा से फुल टाइट हम लोग को टाइट कर देना है ताकि बाद में लगाने के बाद फिर ये वाइब्रेट नहीं करे। तो ये फुल टाइट हम लोग कर दिए हैं। फुल टाइट करने के बाद ये फिर ऊपर एक बार घुमा के चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए ये सही चल रहा है। अब इसका कैप को लगा देंगे जो खोले थे। ये तीनों स्क्रू को फिट करेंगे। फिट हो गया है। अब हाउसिंग का तार जो है, पहले तार अंदर डालेंगे, फिर उसके बाद हाउसिंग को अंदर खींचेंगे। तो पहले तार डाल लेंगे। देखिए ये तार पहले डाल रहे हैं। तार डालने के बाद जो तार का जो जहाँ से तार निकलता है उसको पकड़ के फिर ये तार को अपनी ओर खींचेंगे तो ये तार निकल जाएगा। देखिए ध्यान दीजिएगा कि सब तार आना चाहिए। तार अर्थिंग का छूट जाता है। तो ये सब तार हम लोग टान दिए। ऑटो क्लीन का, ये ब्लोअर का, मोटर का सब तार खींच के फिर इसको हाउसिंग को फिट करेंगे। अच्छा से लॉक में बैठना चाहिए। तो ये देखिए ये फिट कर रहे अच्छा से, लॉक में बैठा दे रहे जहाँ पे उसका घाट है। तो ये बैठा दिए। और ये नहीं बैठेगा तो ये भी बाद में फिर वाइब्रेट बहुत करता है। तो ये अच्छा से हम लोग फिट कर देंगे। अभी जितना भी स्क्रू हम लोग खोले थे 8 स्क्रू, तो 8 स्क्रू को फिट करेंगे। तो ये फिर स्क्रू फिट हो गया है। ये स्क्रू फिट हो गया। अब देखिए ये पूरा क्लीन भी हो गया है। अब क्लीन होने के बाद पूरा डक को वायरिंग वूरिंग सब कर दिए। सब वायरिंग वूरिंग करने के बाद अब इसको हम लोग फिट करेंगे। तो ये फिट कर दिए। फिट करने के बाद ये चला दिए मशीन को। तो ये वाइब्रेट भी नहीं कर रहा है।
और ये स्मूथ चल रहा है। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन टिपिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए।